हे गाइस, वेलकम बैक टू टुडेज ब्लॉग। तो फ्रेंड्स, अभी मैं अपने हेलमेट के अंदर यार माइक अटैच कर रहा हूँ क्योंकि मैं मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करने वाला हूँ। मतलब मोटो ब्लॉगर नहीं बनना, मुझे लाइफस्टाइल ब्लॉगर है, लेकिन मुझे ऐसा कभी घूमने जाए तो कभी मोटो ब्लॉगिंग भी हो जाती है तो अच्छा लगता है। तो मैं अभी अपना हेलमेट को सेट कर रहा हूँ। काफ़ी टाइम हो गया यार, 12:30 हो चुके हैं रात के और मैं अपना हेलमेट को सेट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने एक बार इसको माइक सेट किया लेकिन काफ़ी आवाज़ आ रही थी, नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रहा था, विंड नॉइज़ बहुत है। तो यार मैंने काफ़ी कोशिश करी और उसके बाद अपने हेलमेट को सेट कर रहा हूँ। तो मैं आपको यार बता देता हूँ फिर कैसे कैसे मैं अपना माइक सेट कर रहा हूँ, क्योंकि इतनी ज़्यादा विंड नॉइज़ आ रही थी इसके अंदर बहुत ज़्यादा। मैंने 1-2 वीडियो शूट करके देखी, सैंपल लिया, लेकिन बिल्कुल ख़राब। शुक्र है मैंने शूट कर ली। अगर मैं पहले चले जाता और मैं व्लॉग के लिए निकल जाता तो भाई व्लॉग की तो ऐसी तैसी हो जानी थी फिर तो। और मैं ऊपर से इतना फ्रस्ट्रेट हो जाता क्योंकि इतनी मेहनत करके यार कैमरा सेटअप करो, ब्लॉग सेटअप करो, या माइक सेटअप करो, फिर जाओ और फिर पता लगे कि जो हमारी रिकॉर्डिंग है, हमारी जो वॉइस है वो फर आ रही है। भाई हवा की आवाज़ ज़्यादा आ रही थी और हमारी आवाज़ तो आई नहीं रही थी। मतलब मेरी आवाज़ तो आई नहीं रही थी, हवा की आवाज़ फट मेरी आवाज़ तो आई नहीं रही। मैंने कहा ले भाई ये क्या हो रहा है। उसके बाद मैंने कहा यार सेटअप करना है क्योंकि मैं परसों जाऊंगा थोड़ी सी घूमने फिरने और थोड़ी मोटो व्लॉगिंग कर लूँगा यार। और मैंने कहा चलो यार इसका व्लॉग मैं आपके लिए बना ही देता हूँ क्योंकि काफ़ी लोग यार तुम भी बहुत परेशान होते होगे अपने माइक वगैरह का सेटअप करने में। तो मैं एक बार कुछ जुगाड़बाजी कर रहा हूँ मैं, क्योंकि अभी कोई भी चैनल स्टार्ट करता है तो यार अभी इतना इन्वेस्ट नहीं करते हैं लोग। तो एक जुगाड़बाजी के साथ ही तुम ही करना है, वो सक्सेसफुल हो गया तो बढ़िया है। अच्छा मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, 1 मिनट रुको मैं भी आया। सबको पता होगा क्या है ये जो उसको नहीं जानता ना समझ लो चाइना को नहीं जानता। इसका आविष्कार चाइना ने किया है, ठीक है। तो मैं तो ये मास्क है तो यार मेरे को ना अभी मतलब मेरे को जो मैंने ये हेलमेट परचेज़ किया था तो मुझे इसके अंदर जो चिन विंड्स होता है, विंडशील्ड होती है, वो इसमें नहीं थी। तो वो देखो अभी मैंने लगा दी है। और ये पता है कैसे लगाई है, मैं दिखाता हूँ तुम्हें कैसे लगी है। ये देखो, ये मैंने अपने मास्क के काट दिए और जो मेरा ये बीच का हिस्सा है इसको मैंने यहाँ पे ऐसे फिट कर दिया। देखो तो मैं दिखाता हूँ, ये देखो अंदर से क्या है ये मास्क। और मास्क के अंदर मैंने थोड़ा सा फोम अटैच कर दिया ताकि जो भी जितनी भी विंड्स है ना, जितनी भी है सारी की सारी रुक जाए। कोशिश यही है। ये देखो कितना परफेक्ट लगा है। देखो कोई कुछ नहीं किया, बस मैंने यहाँ से ये 2 नट खोले और इनको सेट कर दिया। अब मैंने चेन माउंट तो तैयार कर लिया है। अब मुझे सेटअप करना है माइक। तो यार माइक ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा विंड आ रही है यार, काफ़ी ज़्यादा मतलब आ रही है। रुक जाए यार, काफ़ी ज़्यादा आ रही है भाई। तो अभी मैं देख रहा हूँ यार, चलो कर लेता हूँ फटाफट से जल्दी। रुको 2 मिनट में आया। मैं अपना टेबल सेट करूँ, सारा सामान यहाँ। A few moments later. केक का टुकड़ा, पीस ऑफ केक यहाँ से किसी ने खा लिया है और अब यहाँ से मैं खाऊँगा। और ये देखो एक ये फॉर्म है, एक ये फॉर्म है। ये जो साड़ी की पैकिंग वगैरह आती है ना उसके बीच में होता है ये, ठीक है। साड़ी में नहीं होता, साड़ी के बीच में होता है। आप उसमें से निकाल लेना इसको आराम से, वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। ये मैंने हटा रखा है अभी इसको मैं लगा दूंगा जो हमारा ग्लास है। फटाफट से इसको यहाँ पे फिट कर दूंगा क्योंकि अभी मैं पहनूंगा ना तो आपको देखो मैं कैसा लगूंगा। अगर मैं इसके बिना पहनता हूँ तो कैसा लग रहा है, बिल्कुल जैसे पता नहीं कहाँ से आ गया हो, कौन से ब्रह्मांड से हो। अब देखो इसको लगा लो, पावर रेंजर। अब पावर रेंजर की तरह लग रहा हूँ यार, बिल्कुल पावर रेंजर। तो गाइस ये है कैमरा, ये कैमरा है भैया SJ कैम का 8 Pro कैमरा है। इस कैमरे से मैं अपनी मोटो ब्लॉगिंग स्टार्ट करना। अबे तेरी रुक जा, ये तो बेइज्जती करा रहा है वीडियो में। अबे ये कैमरा है और ओ भाई ये क्या निकल रही है इसमें। मैंने माउंट लगा रखा है और जैसे इसमें चिन माउंट लगाया ये, और ये मैंने 360 डिग्री रोटेट वाला लगाया। तो आप भी यही लगाना क्योंकि जब भी आप मतलब आपको कभी किसी एंगल में लगाना होता है, कभी किसी एंगल में, तो आप इसको रोटेट कर सकते हो। यहाँ पे 2 क्लिप हैं, आप इन दोनों को दबा के इसको 360 डिग्री रोटेट कर सकते हो और जैसे चाहे वैसे यूज़ कर सकते हो। तो मैं निकालता हूँ उनको कैमरा। ओ भाई ठीक नीचे आजा। ओम ह्रीम क्रीम चामुंडाय नमः। ये फाइनली हमारा कैमरा है। आप इसे यूज़ कर सकते हो मोटो व्लॉगिंग के लिए, काफ़ी अच्छा कैमरा है। मैंने अभी इतना यूज़ नहीं किया लेकिन मैंने सब कुछ देखने के बाद, मतलब इससे कॉन्फ़िगरेशन देखने के बाद इसी को इसलिए चूज़ किया है क्योंकि मुझे ठीक लगा और बजट में कैमरा है। मैं आपको पहले एक काम करता हूँ, एक बार इसमें कैमरा माउंट करके दिखाई देता हूँ। तो ये हो गया हमारा कैमरा माउंट, देख रहे हो। और मैंने ये कैमरा माउंट किया है विदाउट J माउंट।
बिना जे माउंट के मैंने ये कैमरा माउंट कर दिया है इसके ऊपर, हेलमेट के ऊपर। ये देखो कलाकारी देखो। और सारे जो अटैचमेंट्स हैं, मैंने कोई भी अटैचमेंट परचेज़ नहीं किया, जो भी मेरे को अटैचमेंट इस बॉक्स में मिला है मैंने उसी के साथ इसको अटैच कर दिया। और ये देखो कितना एंगल अच्छा आता है इसका। ये माइक, ये केक, इसको क्या बोलूँ, क्रीम केक नहीं, ये ठीक है, फॉर्म में ठीक है इसका नाम, ठीक है। और ये ब्लैक केक, बस ये चीज़ आपको चाहिए इसमें, ये 3 चीज़ आपको चाहिए। इस 3 चीज़ के साथ आप सारी की सारी जितनी भी किसी की भी हवा हो वो ख़त्म कर सकते हैं। तो उसके साथ आई थी, इसको क्या बोलते हैं, डेड कैट बोलते हैं शायद, मे बी। ये जो आपकी क्लिप है इसे आप नीचे कर लो, ये आपका माइक आ गया। ये माइक है भाई जो आपकी सारी हवा खींचता है। अब इस माइक का करेंगे जुगाड़। तो जुगाड़ करने के लिए मैं आपको बताता हूँ आपको क्या चाहिए। सिर्फ एक सीज़र, मैं 1 मिनट में लेके आया, रुको सीज़र लाना भूल गया, सीज़र लेके आता हूँ। तो गाइस ये सीज़र, अब सीज़र से मुझे क्या करना है, मैं इसमें एक छोटा सा पार्ट कट करूँगा और उसके अंदर एक होल कर दूँगा। वेल जैसे कुआं होता है ना, उसके अंदर एक होल कर दूँगा और उसके अंदर इस माइक को फिट कर दूँगा, ताकि जितना भी जो विंड नॉइज़ है वो सारा का सारा, मतलब सारा तो नहीं, काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। मतलब इस जुगाड़ से 99.99% तक ख़त्म कर सकते हो। तो यार ये जुगाड़ कर लेते हैं और फिर मोटो व्लॉगिंग पे चेक भी करेंगे कि हमारा जो मिशन है वो सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। ये जो आपको सेंटर दिख रहा है, इस सेंटर पे आपको होल करना है ताकि जो माइक है वो इसके अंदर चला जाए और ये काफ़ी हद तक विंड नॉइज़ को मतलब कंट्रोल कर ले, कवर कर ले। गाइस ये हो चुका है हमारा सा छोटा सा होल। अब मैं इसमें इस माइक को डाल दूँगा। अब मैं इस माइक को अब इस होल के अंदर डालता हूँ। ये देखो जी, ये बन गया अब आपका रोज़, एक रोज़ बन चुका है। बस कटिंग अच्छी नहीं है इसकी रोज़ जैसी, लेकिन रोज़ लग रहा है मुझे। आप ना इससे एक और रोल कर दो ताकि और ज़्यादा प्रोटेक्शन हो जाए इसकी, मतलब और ज़्यादा कवरिंग हो जाए और फिर ये क्या करेगा और अच्छे से इसको विंड को रोक पाएगा। A few moments later. एक स्ट्रॉबेरी और वनीला जैसा, स्ट्रॉबेरी और बनाना शेक इस टाइप का लग रहा है। यहाँ से तो मुझे लग रहा है कोई देख रहा है, कोई बूढ़ी अम्मा जो होती ना वैसी लग रही है। अब जो हमने उतारा था इसका डेड कैट या फिर जो भी इसका है मफलर सा, इसको वापस इसमें लगा दो। थोड़ा सा इसको प्रेस करके लगाना क्योंकि ये जाएगा नहीं, क्योंकि काफ़ी मोटा हो चुका है ना। काफ़ी मुश्किलों के बाद मैंने इसको इसके अंदर डाल ही दिया। थोड़ा सा इधर से वो हो गया है, मैं अभी इसको थोड़ा सा टेप से कर दूंगा। ऐसा नहीं कि तुम इसे बिल्कुल ही शेरवानी पहना रहे हो, बिल्कुल सजा धजा रहे हो, क्योंकि गाइस ये आपके साथ बाहर नहीं घूमेगा, ये हेलमेट में रहेगा। ये गाइस कुछ ऐसा दिखेगा। मैंने थोड़ा सा छोड़ दिया यहाँ पे, देखो टेप नहीं लगाई मैंने यहाँ पे, आपको दिख रहा होगा। ये देखो मैंने लास्ट में टेप नहीं लगाई है, थोड़ा सा, क्योंकि थोड़ी सी यार आवाज़ जाने के लिए थोड़ी जगह तो छोड़ोगे ना, तो इसीलिए थोड़ा, मतलब ये नहीं कि आप उसको पूरा पैक कर दो, थोड़ा सा छोड़ देना, ठीक है। और उसके बाद आपका ये माइक तैयार हो जाता है। ऐसे ही आप घर बैठे बैठे अपनी माइक की हवा है, जो भी एक्स्ट्रा नॉइज़ आता है बाइक चलाते वक्त, उसे आप कम कर सकते हो। गाइस ये देखो मैंने माइक को सेट कर लिया है, बस मैंने अभी ऐसे ही लगा दिया है। आपको दिखा देता हूँ, ऐसे माइक को मैंने सेट कर लिया है। ये मैंने इसकी जो केबल है वो बाहर निकाल दी है, मैं इसको कैमरे से अटैच करूँगा। मैं कैमरा भी लगाता हूँ दोबारा ऑटो में अटैच करके, वाइजर वगैरह कंप्लीट करके पूरा दिखाता हूँ। 5 minutes later. तैयार हो चुका है हमारा पूरा ब्लॉगिंग का सेटअप। अब हमें सिर्फ राइड करनी है और एक बार टेस्ट करेंगे कि हमारा माइक में कितना इम्प्रूवमेंट है और कैसे है। एक बार मैं पहन लेता हूँ, एक बार पहन तो लूँ, खुशी तो होगी यार, मेहनत करिए, पहनो पहनो, एक बार पहन के देखो। बिल्कुल परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। और माइक भी हमारे को कहीं पे ऐसा नहीं है कि वो चुभ रहा है कुछ है, क्योंकि फॉर्म इसीलिए लगाया हमने, कोई भी जो भी सॉलिड चीज़ें वो नहीं लगाई कि कुछ की हम उसमें कुछ पत्थर वगैरह लगा रहे हैं, तो कुछ नहीं लगाया। फॉर्म इसलिए लगाया अगर वो हमारी चिन पे भी लगता है तो हमें कोई प्रॉब्लम ना हो। ये दिख रहा होगा तुम्हें माइक यहाँ पे आ रहा है। और कभी भी माइक ना अपने यहाँ पे आगे मत रखना फ्रंट पे, क्योंकि माइक को थोड़ा डिस्टेंस चाहिए होता है, उसको थोड़ा साइड में रखना, चाहे लेफ्ट साइड चाहे राइट साइड कहीं भी रखना, लेकिन अपने सामने मत रखना, क्योंकि जब भी आप ब्रीदिंग करोगे फिर आप हेलमेट के अंदर सांस लोगे तो फिर आपकी जो भी आवाज़ आएगी जो कि नहीं आनी चाहिए, फिर वो अच्छा नहीं लगेगा मोटो व्लॉगिंग के अंदर। तो कभी भी आप ऐसे रखना, थोड़ा साइड में रखना माइक को, वैसे करना। अब हम मोटो व्लॉगिंग के लिए ना मैं एक काम करता हूँ, एक अगला ही व्लॉग बना देता हूँ जिसमें मैं थोड़ा दूर तक जाके आऊँगा और अच्छे से माइक टेस्टिंग करूँगा,
स्पीड पे भी करूँगा, नॉर्मल पे भी करूँगा, वाइज़र ओपन करके भी करूँगा, वाइज़र क्लोज करके भी करूँगा। तो उसके लिए मैं ना एक अलग से अच्छा सा ब्लॉग बना दूँगा और थोड़ी मौज मस्ती भी कर लेंगे उस ब्लॉग में। तो यार इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। अगर आप वीडियो को पसंद आई है तो यार इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि ये वीडियो ना आपके बहुत काम की होने वाली है। आपके 1000 रुपये तो कम से कम बचा ही देगी, क्योंकि यार इसका तुम डेड कैट खरीदोगे ना तो वही 500-600 तो नहीं आता, और फिर काफ़ी सारी उसमें चीज़ें लगाओ, टेप लगाओ, ये लगाओ, क्योंकि वो भी डेड कैट भी इसमें फिक्स नहीं होता, उसमें टेप लगाओ, ये लगाओ, एडजस्ट करो। तो गाइज़ मैंने आपके 1000 रुपये बचाए हैं, तो एटलीस्ट सब्सक्राइब तो कर दो चैनल को यार, वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से जल्दी। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में मोटो व्लॉगिंग के साथ। इसकी माइक के टेस्ट करेंगे, स्पीड पे भी और स्पीड कम पे भी, हम सब पे टेस्ट करके मैं आपको बता दूंगा क्या रिव्यू है। उसके बाद आप भी यूज़ करना, और मैं कैमरा का रिव्यू भी दे दूंगा कि कैमरे की क्या वीडियो रिकॉर्डिंग आ रही है, आप वो भी चेक कर लेना। तो गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। स्टे सेफ, सेफ राइड।